जी एनीवन, एनी क्वेश्चन और कमेंट और इशू यू वुड लाइक टू हाईलाइट? ओके, इफ नो क्वेश्चन इज कमिंग इन देन आई एम स्टार्टिंग द डिस्कशन. And we were talking about the challenges and the norms of the 21st century or technological shifts jo hame dekhne ko mili uske bare mein hum baat kar rahe the, that nowadays we are having 24/7 365 connectivity, and that connectivity on one side, if it is speeding up the processes, so on the other side people are having job burnout, anxiety, frustration. There are so many things associated with this connectivity as well. And the last sentence we were talking about was that turning of seasons and the rising of the sun has changed its meaning for us. So perhaps we have to redefine and reallocate our resources and our energies and our focus. There are certain changes in the organizations and markets which are also taking place. And we have been witnessing this thing from the start of the 21st century a lot, that ever increasing demand and the focus on the better productivity is basically causing health problems and burnout. And there is no second opinion about it, because workaholic hona, presenteeism ka shikar hona, bahut zyada efficiency or effectiveness show karne ke chakkar mein apni zaat pe compromise kar baithna ya apni family pe compromise kar baithna ya community services se bilkul disconnect ho jana, to ye tamam tar cheeze hain which are witnessed around the globe. War for talent was another thing taking place among the corporations. Employee poaching became the norm of the industry, or talent hunt jo tha, that was always on. So this was the thing jo ki again organizations ke liye, markets ke liye, industry ke liye kafi sare challenges jo tha wo lekar aaya. Globalization, diversity management, all these things are in the pipeline, and all these things are there to put stress on the people to compete in this cyber physical system and to compete in this globalized diversified world. Then your author starts talking about that be real, act with authenticity, clarify what's important to you. Ye topic hamara bada important wo shuru hota hai, aur is topic mein when the author is saying that you have to be real, act with authenticity and clarify what's important to you, isme sabse important cheez jo mujhe maine identify ki was this expression, and that is saying that be what you are. ओके, हम अक्सर औकात अपनी इंडिविजुअलिटी, अपनी हकीकत, अपनी शनाख्त वो खो बैठते हैं, और अपनी हकीकत और अपनी शनाख्त को खोने से हम अपने ऊपर बहुत से खोल तो चढ़ा लेते हैं, हम कई तरह के रूप तो इख्तियार कर लेते हैं, लेकिन हमारे लिए डिफिकल्ट हो जाएगा कि हम दरअसल वो चीज जान पाए, वो चीज कर पाए जिसके लिए हमारी एग्जिस्टेंस वो थी. और अक्सर औकात हम इसी कॉन्टेक्स्ट में व्हेन वी आर नॉट एबल टू फाइंड आउट हु वी आर एंड व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू अस, हम ये भी चीज भूल जाते हैं कि कहां पर, कब, कहां, क्यों, कैसे हमने कौन सा कॉम्प्रोमाइज किया, और कहां पर हमें किस सेक्रीफाइस और किस एडजस्टमेंट की एक्चुअली वो जरूरत थी. सो हम प्रायोरिटाइज नहीं कर पाते हैं, हम एक्सपेक्टेशन गलत सेट कर लेते हैं या कर नहीं पाते हैं, तो ये तमाम तरह प्रॉब्लम तब आएंगे कि जब हम कंप्रोमाइज कर लेंगे इवन अपनी ओन डेफिनेशन के ऊपर, अपनी रीजन फॉर बीइंग, अपनी पर्पस ऑफ एग्जिस्टेंस के ऊपर. टोटल लीडरशिप प्रैक्टिस ने जिस चीज पर एम्फोसिस करवाया वो ये थी कि योर लाइफ्स इंपॉर्टेंट इवेंट्स, आपको उनका बड़ा क्लियरली पता होना चाहिए. व्हाट आर द लाइफ्स टर्निंग पॉइंट्स, और हर किसी की लाइफ में मुख्तलिफ टर्निंग पॉइंट्स आते हैं. अब वो टर्निंग पॉइंट्स का बाज लोग इंतजार भी करते हैं, बाज लोग किसी एक्सीडेंट और इंसिडेंट का इंतजार करते हैं, बाज लोग समझ जाते हैं, समझाए नहीं जाते हैं, और बाज लोगों को समझाना पड़ता है, वो समझ नहीं पाते हैं दैट हाउ एंड व्हेन एंड वेयर एंड व्हाई दे हैव गॉट सर्टेन टर्न्स इन देयर लाइफ. एक ऐसा टर्न जिससे कि आपकी डायरेक्शन ऑफ लाइफ बदल जाती है, जिससे कि आपकी ऑब्जेक्टिविटी चेंज हो जाती है, जिसके तहत आपके सब्जेक्टिव एस्पेक्ट्स चेंज हो जाते हैं, और जिसके तहत आपको रीडिफाइन करने की जरूरत पड़ती है अपने रिश्तों, अपने नातों को, अपने एहसासात, अपने महसूसात को, अपने ख्यालात को, अपने इरादों को, और समटाइम्स इवन अपने मंजिल के तायुन को भी. अब व्हाट्स इंपॉर्टेंट इन योर लाइफ इवेंट्स,
इसी के साथ साथ सेकंड चीज जो एसोसिएटेड है एंड दैट इज योर लाइव्स हीरोज एंड हीरोइंस, आपने किन को आइडियलाइज किया। जैसे हमने एक पिछले सेशन में बात की थी कि मदर्स फेस इज द फर्स्ट इमेज फॉर अ बेबी एंड सेकंड इज द लीडर। सो सेम इज द केस कि आप जिनको अपना हीरो और हीरोइन मानते हो, आप जिन लोगों को आइडियलाइज करते हो, सो ऑब्वियसली उनके लाइफ पैटर्न्स, उनके लाइफ स्टाइल्स, उनके कही हुई बातें, उनके सोचे हुए ख्यालात, उनके चले हुए कदम, वो आप सबके लिए मशले रहा होते हैं। सो आप एक्चुअली उनको ट्रांसलेट करने की कोशिश कर रहे होते हो अपनी जिंदगी के अंदर भी। और अगर आप ये आइडेंटिफाई कर पाओ कि हु एक्चुअली आर योर हीरो एंड हीरोइंस, तो उस वक्त आपके लिए आसान हो जाएगा अपना कैथारसिस करना भी कि आप में किस कदर खूबियां और किस कदर क्वालिटीज वो पाई जा रही हैं उनका फॉलोअर बनने में। सेम इज द केस, द नेक्स्ट पॉइंट व्हिच योर ऑथर हैज आइडेंटिफाइड इज योर डिजायर्ड फ्यूचर, कि आप मुस्तकबिल में आपसे 5 साल के बाद, वेयर डू यू सी योरसेल्फ आफ्टर 1 year, 5 years एंड 10 years, एंड जहां पर भी अपने आप को देखना चाह रहे हो आपसे 1 साल बाद, 5 साल बाद, 10 साल बाद, उसके लिए किस जिदोजहद और किस काविश की जरूरत है, और क्या वो जिदोजहद और काविश आप कर रहे हो, और इज इट जस्ट अ वेग फ्यूचर और लाइक फॉग आपके जहन में आ जाती है सिर्फ। सो व्हाट डिजायर्ड फ्यूचर यू आर लुकिंग एट, और फिर उसके लिए आपकी जिदोजहद क्या है, आपने पहला कदम कौन सा उठाया था और कब उठाया था, व्हाट आर योर कोर वैल्यूज एंड व्हाई आर दीज योर कोर वैल्यूज एंड हैव यू एवर एनालाइज योर कोर वैल्यूज। एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक्सप्रेशन है विच आई लाइक अलॉट, और वो एक्सप्रेशन है परंपरा। तो आप की जिंदगी की, आपके खानदान की, आपके वाकयात की, आपकी लाइफ की परंपरा क्या है, वो कौन सी वैल्यू सिस्टम है जिसको आप फॉलो कर रहे हो, वो कौन सा कल्चरल कॉन्टेक्स्ट है जिसपे आप निसार हुए जा रहे हो और क्यों हो रहे हो, और वो किस चीज को अडॉप्ट कर रहे हो, किस चीज को नोइंगली अडॉप्ट कर रहे हो और किस चीज को अननोइंगली अडॉप्ट कर रहे हो। सो ये तमाम तर वो फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर हमारी नजर होना टू बिकम अ टोटल लीडर वो जरूरी है। सो अब इस सिलसिले में सबसे पहली चीज जो आपका ऑथर आपसे डिमांड करता है, दैट इज व्हाट्स इंपॉर्टेंट टू यू, इस सवाल का जवाब ढूंढें, आपके लिए दरअसल अहम क्या है, रुपया पैसा, शाहो हशमत, कोई मुकाम, कोई इरादा, कोई ताल्लुक, कोई मामला, कोई एहसास, व्हाट इज एक्चुअली इंपॉर्टेंट टू यू। मकसद इस सारी एक्सरसाइज का इज टू डू योर सेल्फ कैथारसिस एंड सेल्फ एनालिसिस एंड सेल्फ अवेयरनेस एंड सेल्फ रेगुलेशन, and obviously you have to clarify your hierarchy of priority. रिश्तों में भी, नातों में भी, मामलात में भी आपको hierarchy of priority को set करना है, prioritize करना है, और उसकी rationality भी रखनी है कि आखिर क्यों, किस cost पर, किस compromise पर, किस adjustment पर आपने इस priority को तय किया है, और is it affordable? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक और आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूं, इज द फैक्टर ऑफ अफोर्डेबिलिटी, कि कैन यू अफोर्ड दिस प्रायोरिटी एंड आर यू श्योर अबाउट इट। सो प्रायोरिटी एंड सेवेरिटी, ये दो हमारे पास पैरामीटर्स आते हैं, उसको वो अगर हम ग्राफिकल रिप्रेजेंट करने की कोशिश करें तो व्हाट आर द नॉन क्रिटिकल एस्पेक्ट्स, व्हाट आर द क्रिटिकल एस्पेक्ट्स, व्हाट आर द अर्जेंट प्रायोरिटीज, व्हाट आर द लो प्रायोरिटी मैटर्स इन योर लाइफ, इसको आप सॉर्ट आउट करना शुरू करें। सो आहिस्ता आहिस्ता अब हम एक्सरसाइजेस की तरफ डेवलप कर रहे हैं जो इस बुक में ऑथर ने आपके लिए डिजाइन की हैं, टू फाइंड आउट दैट व्हाट इज एक्चुअली इंपॉर्टेंट टू यू। अब इसी मकसद के तहत, व्हेन यू हैव टू बी रियल, एक्ट विद ऑथेंटिसिटी एंड वेयर हैव यू कम फ्रॉम, जब हम इसकी बात करेंगे, अपने ओरिजिन को पहचानने की कोशिश करेंगे, उस वक्त स्टीवर्ट डी फ्रिडमैन आपसे डिस्कस करता है, ये दो इंपॉर्टेंट सवाल हैं जिनका जवाब आपको ढूंढना है। अब आप मेरे कहे हुए अल्फाज पे ज्यादा फोकस करने की बजाय अगर इन स्लाइड्स पे लिखे हुए अल्फाज के ऊपर ज्यादा फोकस रखो तो इट वुड बी बेटर फॉर यू, के हु यू आर, विच मींस कि आप अपने आप को डिफाइन कैसे करते हो, एंड सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज हु यू वांट टू बी एंड व्हाट एवर यू वांटेड टू बी, are you becoming that and are you sure about that and it's only you who can make it happen. So starting point par the first trigger, the first stimulus the author has given us is basically by asking us these two questions, that who you are, how would you define yourself, how would you define your existence, how would you define your purpose, how would you define your ambition, and who you want to be,
अब आपने अपने हीरोइन हीरोइंस को पहचाना, आपने अपने वैल्यूज के ऊपर बात की, वो सारी बातें तो आपने जल्दी जल्दी जहन में सोच ली होंगी कि आपके हीरोइन हीरोइंस कौन है, किनको आप आइडियालाइज करते हो। लेकिन जिनको भी आप आइडियालाइज करते हो उन जैसा बनने के लिए कितने कदम उठाए हैं आज तक, कितनी काविश की है। सो हु यू वॉन्ट टू बी, ये दो चीजें हमारे लिए स्टार्टिंग एंड स्टार्टिंग पॉइंट्स हैं टू थिंक अबाउट अवर सेल्फ। द फर्स्ट एक्सरसाइज विच आई वॉन्ट यू टू अटेम्प्ट राइट नाउ इज बेसिकली टाइटल्ड एज वेयर हैव यू कम फ्रॉम। और ये बात याद रखिएगा कि ये सारी एक्सरसाइजेस आपको रिटर्न सॉल्व करनी है। ओके, इट्स नॉट जस्ट दैट इन योर वाइल्ड इमेजिनेशन यू आर थिंकिंग अबाउट दीज थिंग्स, यू हैव टू पुट इट इन वर्ड्स। और लिखे हुए अल्फाज का एक अपना तासुर और इंप्रेशन होता है। सो यू हैव टू राइट दिस। द फर्स्ट थिंग, द फर्स्ट एक्सरसाइज इज टॉकिंग अबाउट योर स्टोरी। ओके, सो इफ इट इज आस्क्ड टू यू टू नरेट योर स्टोरी, व्हाट वुड यू टेल अस? और ये जो बातें मैं आपसे भी डिस्कस कर रहा हूं, दीज आर ऑल द रिक्वायरमेंट्स ऑफ योर दिस वीक्स वर्क एज वेल। दैट इफ आई आस्क यू टू टेल मी योर स्टोरी, व्हाट वुड यू डिस्कस, व्हाट वुड यू नरेट, वंस अपॉन अ टाइम व्हाट हैपेंड, व्हाट आर द क्रिटिकल इवेंट्स इन योर लाइफ, व्हाट आर द सेट ऑफ इंसिडेंट्स एंड एक्सीडेंट्स which actually shaped you, who you are today. So, इस करंट मुकाम पर जहां पर भी आप हो, अपने लाइफ के क्रिटिकल इवेंट्स के बारे में बात करें, अपनी स्टोरी लिखें। जिंदगी में बहुत से लोगों की आपने किस्से, कहानियां और स्टोरीज तो पढ़ी होंगी, बायोग्राफीज पढ़ी होंगी। Why not write your own? Why not think about your own self? और उन क्रिटिकल इवेंट्स का, जिसको हम इंसिडेंट्स और एक्सीडेंट्स का नाम दे रहे हैं, आपको जो चीज डिस्कस करनी है दरअसल, वो इंसिडेंट और एक्सीडेंट शायद मेरे लिए और आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना के उस इंसिडेंट और एक्सीडेंट का इंपैक्ट ऑन योर वैल्यूज एंड डायरेक्शन ऑफ लाइफ है। कि उससे फिर हुआ क्या, उससे फिर आपने नेक्स्ट फैसला क्या किया, उससे आपकी अगली डायरेक्शन क्या तय हुई, उससे आपके वैल्यूज के तहत प्रायोरिटाइजेशंस में क्या तब्दीली रुनुमा हुई। वो चीज आपके घर, आपके वर्क, आपकी कम्युनिटी या आपकी जात से वाबस्ता थी, तो उसका इंपैक्ट बकिया सारी डायमेंशंस के ऊपर क्या पड़ा। सो दैट इज द फर्स्ट एक्सरसाइज विच यू हैव टू राइट about yourself, the critical events in your life. Supposedly, it's a simple thing. But if I ask you to tell us your story, what would you say? What are those words? What are your aspects of life you would like to portray in front of the public, in front of the audience? Kasim is needing to ask something. Ji, Kasim, you can turn on your microphone. Assalamu alaikum, sir. Hello. Sir, आवाज आ रही है आपको मेरी? Kasim, you can turn on your microphone, please. Assalamu alaikum, sir. Let me just check if you are allowed to turn it on or not. Gee, I have allowed. You can turn on your microphone now. Assalamu alaikum, sir.
The question he is asking is that do we need to write one incident? It's not just one. It can be more than one. It can be 1 million. It all depends what you would like to tell in a limited time frame to the people, to the public, to your own self. But the most important thing is that whatever you're going to talk about, it has to be in a written form. Now, the second thing in the first exercise, that once you have written something about yourself, the second aspect is that who are your heroes? Okay. And the definition of hero, according to your book, is someone you admire. And that someone you admire can be seen or heard. And the most important thing, rather than most important thing, is the naming the person. The most important thing is that what makes this person admirable to you? Who person A have, who person B have, who person C have, whoever that person is. What makes this person admirable to you? वो क्या characteristics आपने उसमें देखी, वो क्या influencing aspects आपने देखे, वो क्या traits आपने उस शख्स में देखी that that person is having an admiration for you. Okay? और उसके बाद अगला step में जो आपने काम करना है वो ये है कि आपने फिर इन दो चीजों को इसी sequence में correlate भी करना है कि आपकी जो जिंदगी के values and directions हैं, आपके जो critical life events हैं, क्या उस hero का उसमें कोई अमल दखल है, और अगर है तो किस हद तक है, और क्या वो सिर्फ बातों की हद तक है कि अमल की हद तक भी है, okay? तो ये सारी exercise basically is to awake you from a dream and is to like it's a wake up call to evaluate and finalize that who you are and where have you come from. आपके जो सारे का सारा जो आपको मैंने पीछे एक आर्टिकल गो थ्रू करवाया था साइकोडायनामिक पर्सपेक्टिव, और हमने कहा था कि साइकोडायनामिक पर्सपेक्टिव में हम बिल्कुल छोटे बच्चे की जिंदगी से लेकर एक चाइल्डहुड के पर्सपेक्टिव से लेकर उसके ग्रोन अप होने तक लाइफ के अंदर जितनी भी चेंजेस एक्सीडेंट्स इंसिडेंट्स इम्पैक्ट्स इवेंट्स वो अकर कर रहे हैं, हम उन सारों का तासुर वो फिर एवेल्युएट करते हैं, कैलकुलेट करते हैं. तो उसी साइकोडायनामिक पर्सपेक्टिव में अब आपको एक टेक्निकल एक्सरसाइज से गुजारना है, और सिर्फ एक एक्सरसाइज नहीं है, हमारे पास तकरीबन एक लिस्ट ऑफ 19-20 एक्सरसाइजेस आएंगी जिसमें कि हम मुख्तलिफ हवालों से अपने टोटल लीडरशिप एक्सपीरियंस को एक्सप्लोर वो करेंगे. आई वुड लाइक यू, मैंने आपको शुरू में कहा था कि यू शुड बी हैविंग सम नोटबुक्स एंड राइटिंग इंस्ट्रूमेंट्स विद यू. आई वुड लाइक यू एंड रिक्वेस्ट यू दैट बिफोर आई मूव ऑन प्लीज राइट 1, 2, 3 sentences. आप उसको एक स्टार्टिंग दो, अपने एकदम से माइंड में देखो कि what you can come up with. Because आपका जो ये अनकॉन्शियस माइंड से डायरेक्टली जो चीज आपको इस वक्त ट्रिगर कर रही है वो कोई भी इवेंट. इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में कि द फर्स्ट ट्रिगर यू हैव, द फर्स्ट टिकल यू आर हैविंग व्हेन यू आर थिंकिंग अबाउट दीज थिंग्स इज हैविंग अ लॉट ऑफ इंपॉर्टेंस इन योर लाइफ. So, उस चीज को यू पुट इट इनटू राइटिंग, उसको एक आधा जुमले के अंदर कुछ अल्फाज देने की कोशिश करें कि वो एक्चुअली क्या इवेंट आ रहा है जहन में, वो कौन सा इंसिडेंट और एक्सीडेंट आपको लग रहा है कि विच इज हाईलाइटेड, और मेरी इस बात के करने से सबसे पहली थॉट आपके जहन में क्या आ रही है, सबसे पहला शख्स आपके जहन में कौन नमूदार हो रहा है, उसकी कौन सी कैरेक्टरिस्टिक सबसे ज्यादा डोमिनेंट आपको नजर आ रही है. अपने जहन को मजबूर मत करें किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में सोचने के लिए, अपने जहन के उन एस्पेक्ट्स के ऊपर फोकस करें जो डायरेक्टली आपको कुछ सिग्नल दे रहे हैं. बिकॉज अगर आप टेलरिंग शुरू कर दोगे, चेंजिंग शुरू कर दोगे अपनी थॉट प्रोसेसेस के अंदर, तो फिर इन एक्सरसाइजेस का कोई फायदा नहीं होगा. सो आपको इंट्यूशनल गट फीलिंग के जो प्रस्पेक्टिव्स हैं, जो सिक्स सेंस आपको चीज बता रही है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट फॉर मी एंड दैट इज मोर इंपॉर्टेंट फॉर यू, रादर देन कि आप टेलर्ड आंसर लेकर अपनी हकीकत को, अपनी बात को, अपने असल एस्पेक्ट को फिर से छुपाने की कोशिश वो करो जिसको कि आज तक आपने अपनी हिडन विंडो के अंदर ही या आपने अननोन विंडो के अंदर ही, जिसको हमने जोहारी विंडो के कॉन्सेप्ट में कवर किया था कि अननोन टू इवन योरसेल्फ, आपने उसको छुपाकर वहां पर रखा हुआ है. सो दैट वुड बी रॉन्ग.
that would be actually contaminating the essence of this particular exercise. Okay, so first exercise mein, you have to write where have you come from, your story, your critical events in your life, your incidents and accidents of life which are going to shape up your life, their impact on your values and direction of life. In sab cheezon ko aapne address karna hai. And then who is your hero, person ABC, why that person is your hero and heroine, someone you admire, why do you admire that person, seen or heard, it can be either way, and even if it can be in a way ke aap, you have just heard about someone and you are much inspired, but you have never seen, you have never witnessed that person, so why do you think that the authenticity of that person is there, or it was even the person who communicated with you is having the authenticity. Okay, so why, or if you have seen someone, so a problem usme yun bhi bazookat hamare samne aa jati hai, mukhtalif aspects mein aap is mamle mein roshni dal raha hu ke bazookat hum ye dekh rahe hote hain ki kaun keh raha hai aur bazookat hum ye dekh rahe hote hain ki kya keh raha hai. So bazookat hum un logo ko admire kar rahe hote hain ki unki baat bahut achhi hai, aur bazookat hum ye isliye unko admire kar rahe hote hain ki kehne wala bahut acha hai. So either case, aur bazookat dono baatein ho sakti hain, bazookat dono baatein nahi ho sakti. So who is that someone, who is that person jiski aap picture us frame mein laga rahe ho, or what makes this person admirable to you. Now I hope ke kuch na kuch aapne likh liya hoga aur kuch na kuch aapke zehen mein points wo aa rahe honge. Is page ko jo aapne abhi shuru kiya hai isko cut nahi karna, isko ab continue karna hai aapne. Agla important question, again I need your full attention on this slide, and I have specifically used this color as well to put it into the white background, that what is your dream, what is your ambition, what is out there which is actually triggering you and tickling you. Okay, or it can be even that so far you have never thought about it, or even it can be that so far you don't have any dream. But be true to yourself, because agar aap inko is pattern par lekar nahi chalenge, that you are true to yourself, it would not be possible for you to come up with rightful answers. So when we talk about your dream, it says when we know our stories and we know ourselves, we'll be better able to translate us in terms of our personal, professional and spiritual context. ओके, अदरवाइज अभी तक फिर आपने कभी अपने पर्सनल, प्रोफेशनल एंड स्पिरिचुअल कॉन्टेक्स्ट को उस तरीके से एक्सप्लोर वो नहीं किया. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग कि यहां पर आप कोशिश कीजिएगा कि हम स्कोप ऑफ दिस डिस्कशन एंड द स्कोप ऑफ द बुक तक मोस्टली अपने आप को रखें. ठीक है, वो स्पिरिचुअल का वर्ड सुनते ही वो कहीं आप बहुत ज्यादा जो है वो सुपरलेटिव एक्सप्रेशंस के ऊपर शायद ना चले जाओ. सो यू हैव टू बी यू नो रियलिस्टिक ऑन ग्राउंड टेलिंग द रियलिटीज. ओके, और हो सकता है कि देर आर सर्टेन हिडन एस्पेक्ट्स ऑफ योर सेल्फ विच यू डोंट वांट टू डिस्क्लोज, सो नोबडी इज फोर्सिंग यू टू डिस्क्लोज. ओके, द ओनली फोर्सिंग कॉन्टेक्स्ट इज दैट यू शुड बी हैविंग थिंकिंग प्योरली फॉर योर सेल्फ. Some moments in 24 hours for your own life, for your own self. And I have taken this opportunity of my session time to push you to think about these things. So again, I'm repeating this expression, that what is your dream? When you know our stories and we know ourselves, we'll be better able to translate ourselves in terms of personal, professional and spiritual life. Another expression which your book was using, and I really loved the expression, and it says that preserve in the face of adversity. Okay, so persevere in the face of adversity. So aapko in tamam lives ke ups and downs mein, in tamam mamlaat mein resilient bhi rehna hai, persevere bhi rehna hai,
और अपने आप को परसिस्टेंस की तरफ भी लेकर जाना है, ताकि इस एडवर्सिटी के कॉन्टेक्स्ट में, लाइफ के अप्स एंड डाउन्स में आप आगे बढ़ सकें. द नेक्स्ट पॉइंट योर ऑथर इज टॉकिंग अबाउट इज बी रियल, एक्ट विद ऑथेंटिसिटी योर लीडरशिप विजन. बिफोर आई स्टार्ट माई डिस्कशन फर्दर टू द फर्दर स्लाइड्स, इफ एनीबॉडी वुड लाइक टू टर्न ऑन देयर माइक्रोफोन एंड वुड लाइक टू एड समथिंग, आई वुड हाईली एनकरेज एंड एक्नोलेज दैट. कि अभी तक की जो डेवलपमेंट ऑफ थॉट शुरू हुई है, उसमें अगर आप कुछ एड अप करना चाह रहे हैं या देर इज एनी क्वेश्चन विच इज लाइक इन योर माइंड, तो यू कैन आस्क दैट. जी सलमान साहब. सर, माय वरी इज दिस, ये जो एक्सरसाइज हम यानी जिसमें हम प्रैक्टिकली अपने आप को डालना चाहते हैं और वी से कि उसमें से हमें रियल क्रक्स अबाउट आर सेल्फ हमें नजर आए. जी, तो इसमें ये सर कि जो हम अभी लाइफ के मे बी जो बाकी स्टूडेंट्स हैं उनसे थोड़ा सा डिफरेंट मैं अपने आप को फील करूंगा कि लाइफ में बंदा जहां जिस स्टेज को जिस बेंचमार्क को वो अपने लिए यानी मुकरर करता है और जहां वो पहुंच जाता है, तो फर्दर जब उस बेंचमार्क पे वो पांव रखता है तो उसके बाद उसके लिए फिर एक स्टेप अहेड वो फिर आगे सोचना शुरू कर देता है. जी. मतलब अगर आप मुझे कहें सर कि प्रैक्टिकल लाइफ के आल्दो के एग्जांपल ऐसे पर्सनली कोट करने, बट व्हेन आई जॉइंड सपोज दिस सर्विस, तो मुझे पहले ये था कि आई शुड वेयर द यूनिफॉर्म एंड हैव वन पिप लगा हो, जिसको हम पिप कहते हैं. जी. फिर when I reach to that limit, then I ask for के second लग जाए. जी. तो ये सर ये तो जहां तक ये ह्यूमन साइकोलॉजी को अगर हम स्टडी करें तो इंसान जहां पहुंचता है. जी. मतलब सपोज सर आप एक स्टेज पे हैं तो यू वुड बी आप अपने ब्रांच के हेड की उसकी तरफ मूव करेंगे. जी. then you will again, तो ये क्या चीज होगी सर, यानी हम उसे लाइफ में उसे कहां गर्दानेंगे, बिकॉज ये तो स्टेज वाइज चेंज होता रहता है. Obviously. When you reach to one limit, you go for another. Obviously. Human instinct ऐसी है कि वो जंप लगाते हैं. बिल्कुल ऐसा है. सो इसमें जो इसके ऊपर मेरा कमेंट ये है कि आपने जिस भी स्टेज एंड वॉक ऑफ लाइफ में आप हैं, आपने अपने आप को अपने सारे माजी को मद्देनजर रखते हुए लम्हे मौजूद तक पहुंचना है, और लम्हे मौजूद से ऑनवर्ड जो चीज है वो आपका ड्रीम है, वो आपका एम्बिशन है, वो आपका इंटेंशन है. अब उसमें ऑब्वियसली देर इज अ कॉन्टिन्यूस स्ट्रगल, देर इज अ कॉन्टिन्यूस डेवलपमेंट, लेकिन इस टोटल लीडरशिप एक्सप्लोरेशन के अंदर हम ये एवेल्यूएट करते हैं कि वट एवर वी आर इन द गिवन मोमेंट, वहां तक हम अपने आप को एनालाइज करें और वहां से ऑनवर्ड हम अपने बैलेंस ऑफ लाइफ को, इस टोटल लीडरशिप प्रैक्टिस को वो इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करें. दिस वुड बी नेवर एंडिंग प्रोसेस. वो एक नात का मिसरा मेरे जहन में गूंज रहा है कि ये राह हक है संभल कर चलना, यहां है मंजिल कदम कदम पर. और एक गजल का मिसरा मैं अक्सर कोट किया करता हूं कि जज्बाए दिल गर मैं चाहूं हर चीज मुकाबिल आ जाए, उस वक्त मुझे भटका देना जब सामने मंजिल आ जाए. ठीक है, तो अब ये तो एक नेवर एंडिंग प्रोसेस है. ऑब्वियसली आपका पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ठीक है कि लाइफ के डिफरेंट स्टेजेस एंड डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स में एक फ्रेश ग्रेजुएट के तौर पर एंबिशन जोर तरह के होते हैं. When you are having kids, when you are mature, when you are out in the market for many years, तो उस वक्त आपके ambitions of life वो different तरह के होते हैं. But हमारा context ये है कि it is never late. It is never late. We can always, you know, come up with the idea. We can always come up with betterment and improvement and progress. Okay? Anybody else would like to add something? जी सलमान साहब का point अभी हमने सुना. Anybody else? I would encourage anybody else, please turn on their microphone and add their experience and discussion into the talk. Ji, anyone? Assalamu alaikum, sir. Ji, wa alaikum assalam. सर, समटाइम्स ऐसा होता है कि हम लोग जो है ना वो एक गोल सेट करते हैं लाइफ के अंदर. जी. और जब वो अचीव हो जाता है तो उसकी वो इम्पोर्टेंस नहीं रहती, क्योंकि इंसान जो है बेसिकली जो है ना शुक्र है. जी, बिल्कुल. इसके बाद हम लोग नेक्स्ट गोल अपना जो ना वो टारगेट सेट कर लेते हैं और उसको अचीव कर लेते हैं. तो डेफिनेटली इस तरीके से ये प्रोसेस जो ना वो चलता रहता है. लेकिन इसके साथ जब हम लोग अपने हिस्ट्री को जो ना वो लिखना चाहते हैं, तो शायद हमारी जो फीलिंग्स पहले से होती हैं, जज्बात पहले से होते हैं,
हम उसको उस तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पाते सर। बिल्कुल ठीक है। सो दरअसल हमने उस एक्सप्रेशन को ही तो ढूंढना है, और वो लॉस्ट एक्सप्रेशन है, बिकॉज हमने कभी टेक्निकली, आज से पहले आपने कितनी मरतबा जिंदगी में एक्सरसाइज की कि यू रोट अबाउट प्योरली योरसेल्फ? आपने जिंदगी में आज से पहले कितनी मरतबा अपना स्वॉट एनालिसिस किया? आपने आज से पहले कितनी मरतबा अपनी सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ कंट्रोल के बारे में सोचा? आपने कब सेल्फ इमोशनल इंटेलिजेंस को डेवलप करने के बारे में सोचा? मे भी किया हुआ हो, लेकिन रिलेटिवली उसकी अमाउंट बहुत कम होती है। ओके, बिल्कुल सर। और एक और चीज डेफिनेटली ये होती है कि आपने जैसे भी उसको कोट किया कि इंसान ना शुक्रा है कि जब चीज पास नहीं होती है तो उसकी तलब और जुस्तजू कर रहा होता है, और जब वो चीज मिल जाती है तो उसकी वक्त और इंपॉर्टेंस और वैल्यू वो कम हो जाती है। तो ये भी अगेन डिपेंड करता है कि हाउ एक्यूरेट यू वर इन योर डिमांड एंड इन योर ड्रीम एंड इन योर विश। ठीक है, आपने अपना जो मंजिल भी तय की वो भी आपने किस लेवल की तय की और किस कॉन्टेक्स्ट में तय की। ओके, सो अगेन इसमें कई तरह के एक्सप्रेशन है। एक और एक्सप्रेशन मेरे जहन में आ रहा है, मैं वाइल्ड थॉट्स को इस वक्त आई एम जस्ट गिविंग इट अ गो। समबडी सेड टू समवन के कदर खो देता है हर रोज का आना जाना। तो अगले बंदे ने जवाब ये दिया कि इसीलिए तो कहते हैं कि ऐसी जगह पर आए जाएं जहां पर हर दफा आने से कदर बढ़े। ओके, सो हमें बेसिकली कथारसिस करना है, एनालिसिस करना है उन तमाम राजों का कि जो शायद हमने अपने हिसाब से भी पोशीदा वो रखे हुए हैं। जहाज़े वुड लाइक टू ऐड समथिंग। जी जहाज़े। थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सर। जी वालेकुम सलाम जहाज़े। सर मैं दो चीजों के ऊपर जो है वो कमेंट करना चाहूंगा आपकी इजाजत से। सर फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपने अभी जो हम डिस्कशन कर रहे हैं जी के जो लीडिंग एबिलिटीज हैं हमारी अपनी एक अपनी पर्सनल अपनी पर्सनालिटी के हवाले से जी, तो यहाँ हमें सबसे पहले अपना पता हो, अपने मिशन का पता हो, अपनी रीजन ऑफ एग्जिस्टेंस का पता हो जी। तो लाइफ तो अक्सर लोग जो है वो ऐसे ही सो जाते हैं अपनी नींद, उन्हें यही पता नहीं चल पाता कि उनकी रीजन ऑफ लाइफ क्या है। सबसे बड़ा क्रिटिकल चीज जो है वो इंसान के जितनी देर तक उसके इनर से उसकी माइंडफुलनेस, जैसे हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, उसके अंदर से उस डेप्थ में जाके जितनी देर सोचता नहीं और वो उन चीजों को रिलेट नहीं करता अपनी एबिलिटीज को जो अल्लाह ताला ने उसको अता की हुई है, उतनी देर तक तो वो वांडरिंग ही कर रहा होता है। उतनी देर तक वो अपनी एक्चुअल जो उसकी सीमत है उसको ना वो समझ पाता है, और जाहिर चलना उसने कैसे है जब उसे पता नहीं होना। अच्छा, दूसरी सर एक चीज है जिसका ना मैं आंसर ढूंढ रहा था स्टार्ट में, दरमियान में जो है ना डिस्कशन की आई थी कॉम्प्रोमाइज के ऊपर, लीडर की और फॉलोअर की कॉम्प्रोमाइजिंग, क्योंकि लीडर जो है वो एक गोल एक कदम लेके चल रहा होता है, और खास तौर पे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जैसे पुलिस है, आर्मी है या कोई भी कंस्ट्रक्शन का कोई प्रोजेक्ट है, तो जिस तरह से लीडर ने कहना है डेफिनेटली अगर आपने उसको मैप के ही अगेंस्ट जाना है तो डेफिनेटली हो सकता है आपकी नाम्स एंड वैल्यूज वहां पे सैक्रिफाइस हो रही है। Okay. लेकिन आप तो मेन ऑब्जेक्टिव तो खो देंगे। अच्छा, मैं इसमें एक चीज ऐड करना चाह रहा हूँ जिसका मुझे आंसर नहीं मिला था, प्लीज। वो ये है सर, बेसिकली जो लीडर होता है उसके अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो आपकी मदद से आपको ये बावर करवाता है जी कि यार एक्चुअली जिस चीज को तुम सैक्रिफाइस समझ रहे हो वो आपका सैक्रिफाइस नहीं है, या जिस चीज को आप कॉम्प्रोमाइज समझ रहे हो, सॉरी, जिसको आप कॉम्प्रोमाइज करने जा रहे हो वो आपका बेसिकली कॉम्प्रोमाइज नहीं है, वही तो एक्चुअल पाथ है आपकी रियल जो रीजन है एग्जिस्टेंस की या जो आपका रियल गोल है, बेसिकली वो उस ट्रैक में से आप वहां पे पहुंच रहे हो। बिल्कुल ठीक। बजाय कि आप अपने अंदर नेगेटिव थिंकिंग सोच लो कि जनाब बीइंग ए फॉलोअर आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो और लीडर जैसे कह रहा कर रहे हो, लेकिन लीडर यानी कि इतना ज्यादा ऐसी पर्सनैलिटी होती है जिसके मतलब उसका फॉलोअर इतना पॉजिटिव हो चुका होता है, यही लीडर की एबिलिटी होती है कि वो कॉम्प्रोमाइज अगर किसी सेंस के अंदर समझ भी रहा हो लेकिन एक्चुअली वो उसे इस तरह नेगेटिव लेता नहीं है, ठीक है, इसलिए वो बंदा लीडर होता है, इसलिए वो फॉलोअर होता है। जहां से एक बात ये बताइए कि व्हाट इफ दैट लीडर इज योर मिरर इमेज? डेफिनेटली सर, मिरर इमेज भी अगर फॉर एग्जांपल आपका होता ना, आप बाय सेल्फ भी लीड कर रहे हो जी, हम अपनी जात की बात कर रहे हैं जी, तो सर वो बंदा जो है जैसे हमने चीटिंग की बात की है कि वो चीटर नहीं होता, वो उसकी इनर जो होती है वो सेटिस्फाइड होती है क्योंकि वो चीट नहीं कर रहा, वो जो कह रहा है वो कर रहा है, उसकी उसकी जो एक्शंस हैं
और उसकी जो टॉकिंग है वो दोनों आपस में मैच कर रहे हैं, तो फिर वो कभी भी जो है ना, वो फिर कभी भी उसके अंदर ये नेगेटिविटी डेवलप नहीं होगी, ना डिससेटिस्फेक्शन डेवलप होगी, ना उसके आगे से जो लोग हैं वो उसको जो है ना डिसओबीडियंट होंगे उसके. राइट राइट, यू आर राइट, एब्सोल्युटली राइट. और ये अभी आपके सामने मैंने कोटेशन ऑन की है कि लीडरशिप विजन जो है वो बेसिकली क्या है, क्या कंपेलिंग इमेज ऑफ एन अचीवेबल फ्यूचर. राइट, सो आप उस मंजिल को जिस तरफ आप डेवलप करना चाहते हो, आपने कंपेलिंग इमेज है ये, कि आपको वो बताता है, समझाता है, मनाता है कि दैट इज समथिंग विच इज प्योरली डिजाइंड एंड मेंट फॉर यू टू अचीव. और फिर उसके मुताबिक आपके अंदर एंथुसियाज्म, मोटिवेशन, एक करेज, वो सारा कुछ वो पैदा होता है. अब इस एक डेफिनेशन के अंदर जो कीवर्ड्स यूज हुए हैं, मैंने सेपरेट कलर्स के साथ इनको डोनेट किया, कंपेलिंग इमेज ऑफ एन अचीवेबल फ्यूचर, इसको मैं थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा. जब हम कंपेलिंग की बात करते हैं तो अ कंपेलिंग इज बेसिकली दैट अ कंपेलिंग स्टोरी इज एंगेजिंग, कि जिसमें आप लोगों को इन्वॉल्व कर सको. ठीक है, दैट इज समथिंग विच इज कंपेलिंग, कि वो कन्विंस हो जाए. कंपेलिंग में अगला जो हम एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं, दैट कैन बी कन्विंसिंग कैपेबिलिटी. फिर आपकी अटेंशन फोकस्ड हो, आप एसोसिएशन, एक राबता, एक ताल्लुक उस्तवार कर सको उस चीज के साथ, उस काम के साथ, उस बात के साथ. और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन हमारे पास होता है कि जिसमें हम जब ये कहें कि एक मोटिवेशन की डेफिनेशन, एक मुझे बड़े मजे की मुझे पढ़ने का इत्तेफाक हुआ, एंड इट वॉज सेइंग कि व्हेन यू डू समथिंग फॉर द सेक ऑफ डूइंग इट, ठीक है, तो आप उसके साथ एक ताल्लुक, एक एसोसिएशन एस्टेब्लिश कर लो, सो देन दैट थिंग बिकम्स कंपेलिंग फॉर यू. और लीडर की क्वालिटी होगी कि इस कंपल्शन को वो आपके लिए एक सोफिस्टिकेटेड फिनोमिना वो बना ले, एंड अपील्स हाईएस्ट एस्पिरेशंस. ओके, तो ये चीज है कंपेलिंग के जुमरे में वो डिस्कस करता है. जब हम इमेज की बात करते हैं तो इमेज इज टॉकिंग अबाउट कंक्रीट टर्म्स दैट आर इजी टू विजुअलाइज एंड रिमेंबर. ऑब्जेक्टिव्स भी इसमें आ जाएंगे, इसमें कंडीशंस भी आ जाएंगी, आपको क्लैरिटी आ जाएगी कि ओके दिस इज समथिंग, इफ आई एम कंपेल्ड टू डू समथिंग व्हाट दैट थिंग एग्जैक्टली इज, एंड एवरीवन कैन पिक्चर दैट एंड नो व्हाट इट मींस. हर किसी को उसका पूरा प्रोस एंड कॉन्स, अप्स एंड डाउन्स, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, वो सारा कुछ पता हो. देन जब हम अचीवेबल की बात करते हैं तो वी हैव टू इनकल्केट दिस इंप्रेशन बींग अ लीडर इन द फॉलोअर्स, और इवन इफ इट इज योर मिरर इमेज, that you have to convince yourself, aapko apne andar self efficacy create karni padegi that yes I can do it. If we say that something is impossible, to yaad rakhe ki impossible ko bhi agar hum thoda sa optimistically dekhen to it can be I am possible. theek hai, aapko omnipotent hona padega rather than symbolic. sirf itraz karke, sirf inkar karke apne aap ko baryu zima karna to bada aasan hai, lekin is cheez ko samajh kar implement karna, that sometimes is difficult. And we have to be smart and we have to come up with some fit and stretch in our life ke jisse ke hum apne mamlaat ko behtar tarike se wo lekar chal saken. And when we talk about the future, it says that out there but reachable, dur hai lekin impossible nahi hai. Aur apne andar agar aaj hum wo kadam nahi uthayenge to kal ko to koi aakar hame nahi samjhayega na. Hame motivation, courage, enthusiasm, in tamam cheezon ki ashad zarurat hai. Yahan par hamara session time khatam ho raha hai, please next meeting mein join kijiye.